बीजेपी अध्यक्ष चुनाव को लेकर लखनऊ में शाम 4 बजे बड़ी बैठक। दोनों डिप्टी सीएम समेत शामिल होंगे कद्दावर नेता। चुनाव प्रक्रिया पर होगा मंथन। बाराबंकी में सीएम योगी ने कृषि की चुनौतियों पर किया संवाद। कम लागत अधिक उत्पादन पर सरकार का जोर। सीएम बोले किसानों को मिल रही सुविधाएं। कप सिरप मामले में ईडी का एक्शन। वाराणसी में आरोपी शुभम की सीए पर शिकंजा। विष्णु अग्रवाल के ऑफिस में दस्तावेज खंगाल रही ईडी। राहुल गांधी ने संसद में उठाया प्रदूषण का मुद्दा। चर्चा की मांग। कहा सरकार पोल्यूशन कंट्रोल का बनाए प्लान। रिजिजू बोले विपक्ष के सुझाव पर करेंगे काम। मथुरा में मामले का सुनी में विवाद। दो पक्षों में जमकर चले लाठी डंडे। पत्थर से एक दूसरे पर किया हमला। खुलेआम फायरिंग का वीडियो वायरल। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।